फ्रॉम बारडोली। वेलकम टू माय चैनल। मैं ये प्रोविडा इंडिया का प्रोडक्ट है कोल्ड कफ सिरप, इसके बेनिफिट के बारे में बताती हूँ कि ये कोल्ड कफ सिरप ये खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है और ठंडी में खांसी, सर्दी और जुकाम के लिए भी ये यूज़ किया जा सकता है। और खांसी के लिए तो ज़बरदस्त फार्मूला है और इसे बच्चों से लेकर बुजुर्ग तक यानी कि A to Z आप यूज़ कर सकते हो। तो इस प्रोडक्ट को आप घर पे रखना ही चाहिए। और प्रोविडा इंडिया का प्रोडक्ट है जो घर मनी बैक गारंटी के साथ आता है। तो इसकी मैं बात करूँ तो MRP की तो 110 में आता है और DP में आपको 88 में मिलेगा। और ऑफ़र प्राइस की बात करूँ तो 66 में आपको मिलेगा। और इसे मंगवाना चाहते हो तो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है 7863815584। थैंक यू। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।